दोस्तों आज हम सीपीयू को असेंबल करेंगे। मैं यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स लिया हुआ हूँ। यहाँ पे है फोनिक्स का अपने पास मदरबोर्ड है, साटा केबल है, 500 जीबी का हार्ड डिस्क है, सीपीयू फैन है, DDR2 का 1 जीबी का रैम है, ये प्रोसेसर हो गया, SMPS और एक हमारे पास कैबिनेट हो गया। ठीक है, अब हम इसको असेंबल करेंगे। सबसे पहले हम प्रोसेसर को इंस्टॉल करेंगे। हमारे पास ये डुअल कोर का प्रोसेसर है। ठीक है, इसको हम जो इसको हम इस मदर बोर्ड में इंस्टॉल करेंगे। इसको हम इस प्रकार से देखते हैं, इसको हम इस प्रकार से ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा पकड़ के साइड करेंगे और फिर ऊपर कर लेंगे इस प्रकार से। और फिर उसके बाद जो लास्ट पे दिख रहा है उसको नीचे दबाएंगे तो वो ऊपर ओपन होगा। फिर उसको हाथ से पकड़ के हम ऊपर उठा देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हमारे प्रोसेसर स्लॉट पे यहाँ पे जो कटा हुआ का निशान दिख रहा है, ठीक है, वहाँ पे कटा हुआ है दोनों साइड से। जैसे प्रोसेसर को लगाने के लिए इसमें कट दिया हुआ है, हम उसी कट पर लगाएंगे और दोनों साइड पे आमने सामने दिया हुआ है। हम अब प्रोसेसर को देखते हैं, प्रोसेसर में भी कट दिया होगा आमने सामने। ये देखिए आप दोनों साइड पे, यहाँ पे इस कॉर्नर पे और इस कॉर्नर पे दोनों साइड कट दिया हुआ है। तो उसी कट पे हमें प्रोसेसर को लगाना है। अब हम प्रोसेसर को हम इस स्लॉट पे लगाएंगे। देखिए दोनों साइड कट दिया हुआ है, उसी कट पे हम धीरे से लगा देंगे इस टाइप से, दोनों कट को मिला के। इस प्रकार से। ठीक है, ये आप देख लीजिएगा कि दोनों कट बराबर से बैठ गया है कि नहीं। फिर ऊपर वाला जो है उसको नीचे दबाए रखेंगे और इसको जो स्प्रिंग टाइप से है उसको नीचे दबाकर उसमें फिट कर देंगे इस प्रकार से। अब देख सकते हैं पूरा प्रोसेसर हमारा लग चुका है। अब इसके बाद हम यहाँ पे रैम को लगाएंगे। रैम के लिए हमें 2 स्लॉट दिया हुआ है और ठीक है, यहाँ पे हमें 2 स्लॉट दिया हुआ है और हम यहाँ पे रैम रखे हुए हैं। यहाँ पे रैम पे भी हमारा 2 कट का निशान दिया हुआ है रैम के जो स्लॉट पे, और रैम पे भी हमारा एक कट दिया होगा। जहाँ मेरा अंगूठा है वहीं पे एक कट दिया हुआ है। ये हमारा DDR2 का 1 GB का रैम है। ठीक है, हम अब इसको हम लगाएंगे। हम इसको यहाँ पे सही से जो कट दिया है वो उसमें बैठा लेंगे और फिर जैसे मैं लगा रहा हूँ, और फिर दोनों साइड को धीरे से दबाएंगे। हाँ, यहाँ पे इस टाइप से, और फिर दोनों साइड को धीरे से दबा देंगे इसमें, ताकि वो जो उसमें वहाँ पे पकड़ है वो अंदर चला जाए। जैसे दबाएंगे तो जो वाइट का दिख रहा है वो अंदर चला जाएगा, जिससे कि पूरा लग जाएगा। अब यहाँ पे हमारा एक रैम लग चुका है। उसी प्रकार हम दूसरा रैम भी लगा लेते हैं। ये भी DDR2 का 1 GB का रैम है, इसमें भी एक कट दिया हुआ है और दोनों साइड का जो रैम लगाने का है उसको ओपन कर लेंगे। फिर वहाँ पे जो रैम में कट दिया है उसमें बैठने के लिए वहाँ पे दिया हुआ है, फिर उसको फिर से रखेंगे। जो देख रहे हैं आप कट वहाँ पे बैठ जाएगा आराम से, और फिर दोनों साइड को धीरे से दबा देंगे। ठीक है, उस साइड बैठ गया, अब फिर इस साइड को भी धीरे से दबा देंगे। ये अपना दोनों रैम स्लॉट में सेट हो गया है।
अब उसके बाद हम यहाँ पे प्रोसेसर के ऊपर में हम सीपीयू फैन लगाएंगे। अब हम यहाँ पे हमें हमारा सीपीयू फैन देखिए, ये हमारा सीपीयू फैन है, ठीक है। जो उस ये सीपीयू फैन का बैक पैनल है जो मदरबोर्ड के नीचे में लगेगा, ठीक है। ये जो मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे जो 4 यहाँ पे होल दिया हुआ है वहाँ पे लगेगा, इस प्रकार से जैसे मैं लगा रहा हूँ। यहाँ पे 4 होल दिया है उसमें लगा देंगे, ठीक है। ये सीपीयू फैन का बैक पैनल हो गया। फिर हम इसको सीधा करके हम यहाँ पे हम सीपीयू फैन को लगाएंगे। सीपीयू फैन को लगाने से पहले हम यहाँ पे सीपीयू फैन को लगाने से पहले हम यहाँ पे थर्मल पेस्ट लगाएंगे। थर्मल पेस्ट को ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा लगाना है, ठीक है। उसके बाद हम इसके ऊपर में हम अपना सीपीयू फैन को जैसे उसमें दिया हुआ है स्क्रू को उस बैक पैनल से मिला के लगा देना है, ठीक है। हाँ, इसी प्रकार से स्क्रू को बैक पैनल से मिला के लगा देना है। देख सकते हैं आप नीचे चारों स्क्रू बैक पैनल से टच होकर लग गया है। उसको हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से हम यहाँ पे टाइट कर देंगे। चारों स्क्रू को हम टाइट कर देंगे यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर की सहायता से। फिर उसके बाद हम यहाँ पे मैं सभी को टाइट कर देता हूँ, ठीक है। इसको भी टाइट कर देते हैं। फिर इसके बाद हम सीपीयू फैन के जो वायर दिया हुआ है वहाँ पे हम उसको लगाएंगे। यहाँ पे 3 पिन का केबल दिया है जिसको हम यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे 4 पिन का होगा, लेकिन यहाँ पे 3 पिन लगेगा वहाँ पे आप पिन और जो स्लॉट है वो देख के समझ आ जाएगा वहाँ पे कैसे लगेगा ये 3 पिन वाला केबल। इस प्रकार से हम लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे हम देखिए हमने कैसे लगा दिया है, वो लग चुका है। अब हम यहाँ पे हम SMPS को लगाएंगे। ये हमारे SMPS है, मैं ओपन कर लेता हूँ पहले। ये मैं SMPS को ओपन कर लिया, ठीक है। ये रहा SMPS का। इस पिन को हम 24+ ATX पिन कहते हैं, जो कि हमारे मदरबोर्ड में पावर सप्लाई का काम करता है। जो कि हम सीपीयू फैन लगाए थे उसके जस्ट बगल में लगेगा, ठीक है। वहाँ पे 4 पिन का एक और स्लॉट होगा। मैं थोड़ी देर में दिखाता हूँ आपको SMPS से। देखिए पहले हम ये 20+4 पिन को वहाँ पे लगाते हैं। ये रहा 4 पिन का एक और पिन है, इसको हम जस्ट SMPS के बगल में लगाते हैं। यहाँ पे यह सीपीयू को पावर देने का काम करती है। इसमें 12 वोल्ट होता है। मैं इस प्रकार से लगा देता हूँ, ये जस्ट अभी लगाता हूँ। हाँ, वहाँ पे उसमें लॉक पिन और उसमें दोनों में लॉक लगाने का रहता है, उस साइड से हमको लगाना होता है, ठीक है। लग गया ये। फिर उसके बाद हम 20+4 पिन को लगाएंगे।
यहाँ पे 20+4 पिन का है, जो इस प्रकार से जैसे हम 4 पिन को लगाए थे उसी प्रकार से इसको भी लगाएंगे। ठीक इसी तरह से धीरे से दोनों साइड को दबा देंगे तो ऑटोमेटिक इसमें सेट हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, हम एक कैबिनेट लेंगे। कैबिनेट में हम 2-3 केबल मिलेगा। एक केबल हो जाएगा पावर का, जो हम पावर ऑन स्टार्ट करते हैं। एक हो जाएगा हमारा एक यूएसबी, जो सामने में यूएसबी रहता है। ठीक है, जो पावर होता है केबल है उसी में रीस्टार्ट का भी रहता है। ठीक है, जैसे मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे जो हो गया पावर का हो गया यहाँ पे। उसके बाद वो जस्ट उसके नीचे में यूएसबी का था। ठीक है, ये हो गया हमारा कैबिनेट का बैक पैनल, जो इस पीछे में लगता है। हाँ, यहाँ पे मदरबोर्ड के सपोर्ट पे। ठीक है, इस प्रकार से इसको मदरबोर्ड पे लगता है इस प्रकार से, और वो जो बैक पैनल पर हम लगाते हैं। ठीक है, ये इसी टाइप से वो सामने पे लगेगा। हाँ, वहाँ पे ऐसे करके। ठीक है, इस प्रकार से वहाँ पे लगेगा। तो हम तो इसको लगाते हैं, मदरबोर्ड को कैबिनेट पर इंस्टॉल करेंगे। अब हम इस मदरबोर्ड को कैबिनेट में इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, यहाँ पर यह इस तरह से सेट हो जाएगा। यहाँ पे 4 स्क्रू दिए होंगे, ये दूसरा हो गया और ये तीसरा। फिर उसके बाद ये लास्ट कॉर्नर पे एक और रहता है। इसको हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से पूरा टाइट कर लेंगे। स्क्रू को टाइट कर लेंगे। चारों स्क्रू को हम यहाँ पे बारी बारी से टाइट कर लेंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर SMPS को सेट करेंगे। मैं जल्दी से इसको टाइट कर लेता हूँ, फिर SMPS पे आते हैं। ये जो खाली जगह दिख रहा है मदरबोर्ड के बगल में, ठीक है, यहाँ पे हमारा SMPS को सेट करेंगे। ठीक, ये जो SMPS है वो उसका बैक साइड ये है। यहाँ पे हमारा पावर केबल लगता है जो SMPS में, और वहाँ पे एक छोटा सा स्विच दिया हुआ है SMPS को ऑन ऑफ करने के लिए। ठीक है, इस तरह से हमारा SMPS यहाँ पे सेट हो जाएगा। यहाँ पे भी हमें 4 स्क्रू टाइट करना होगा ताकि SMPS सेट हो जाए। ठीक है, चारों स्क्रू को यहाँ पे हम टाइट कर लेंगे। SMPS को भी मैं स्क्रू की सहायता से यहाँ पे चारों स्क्रू को टाइट कर लेता हूँ। उसके बाद हम पार्ट पर जाएंगे। अगले हम कौन सा डिवाइस को इंस्टॉल करते हैं मदरबोर्ड पे, ये देखेंगे। अब हम यहाँ पे जो फ्रंट पैनल होता है वहाँ पे हम पावर स्विच, रिस्टार्ट बटन और LED लाइट जो भी वहाँ पे फ्रंट में होता है वो डालेंगे। उसके बाद हम ये 500 GB का हार्ड डिस्क उसके बाद कैबिनेट में इंस्टॉल करेंगे। जहाँ पे मैं लगा रहा हूँ वहाँ पे देख लीजिए। इस प्रकार से हम यहाँ पे 2 स्क्रू की सहायता से इसको हम हार्ड डिस्क पे इंस्टॉल कर देंगे। अब इस SATA केबल की सहायता से हम हार्ड डिस्क को हमारे मदरबोर्ड से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, अब हम SATA केबल की एक साइड को हार्ड डिस्क पे लगाएंगे। जैसा कि मैं लगाया हूँ। ठीक है, ये हार्ड डिस्क एक साइड पे लगेगा, एक साइड के पिन पे लगेगा हार्ड डिस्क, और जो ये SMPS से है, SMPS से जो हमारे हार्ड डिस्क पर पावर जाएगा इस पिन से जाएगा। वहाँ पे एक साइड पे ये लगेगा। ठीक है, हम फिर से उसको लगा देते हैं वहाँ पे।
मैं यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क को निकाल के दिखा देता हूँ। एक साइड में हमारा साटा केबल लगेगा और दूसरा साइड पे जो बड़ा वाला है वहाँ पे हमारा एसएमपीएस से जो पावर निकल के लिए हम पिन लगाते हैं वो लगेगा। ठीक है, अब सभी केबलों को हम अच्छा से ड्रेसिंग कर लेते हैं ताकि ये किसी फैन सीपीयू फैन पे फंसे ना। इस तरह से आप ही इसे ड्रेसिंग कर लीजिए। फिर हम इसको पावर देंगे, मॉनिटर पर हम चला कर देखते हैं। इसके लिए हम एक केबल की ज़रूरत होगी, जो पावर केबल की, और हम इस मॉनिटर पर प्ले करेंगे। तो इसे मैं वीजे केबल और पावर केबल से कनेक्ट कर लेता हूँ। ये मैं पावर केबल लगा दिया है एसएमपीएस का, और जहाँ वहाँ पे स्विच दिया है उसको भी ऑन कर लिया हूँ मैं पहले से। ठीक है, और ये हमारा वीजीए केबल है, जो वीजीए केबल लग गया यहाँ पे। मैं बाद में इसको कीबोर्ड माउस लगा लूँगा, पहले चालू कर लेता हूँ। चलिए, मैं लगा लिया, कीबोर्ड माउस पहले से लगा लिया यहाँ पे। अब एसएमपीएस को स्टार्ट सीपीयू को स्टार्ट करूँगा। यहाँ से पावर स्टार्ट किया। यहाँ पे मेरा मदरबोर्ड का फैन स्टार्ट हो गया है और यहाँ पे स्टार्टिंग विंडोज़ भी आ गया। इस तरह से हमारा कंप्यूटर पूरा वर्क कर रहा है। यहाँ पे मदरबोर्ड भी काम कर रहा है, एसएमपीएस भी काम कर रहा है। यहाँ पे हमारा सिस्टम ऑन हो गया है। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देंगे।